एक्चुअली वो हमेशा मुझे माधवी जी पराठा खाएंगे ऐसा हमेशा पूछता था, लेकिन मैं घर से कुछ लेके आती थी या मेरा डाइट का कुछ चलता था, इसलिए मैं हमेशा उसको मना करती थी। समहाउ पता नहीं मुझे एक्चुअली 4 दिन वो जाने से पहले उसने मुझे पूछा और मुझे लगा कि मुझे खाना चाहिए। समहाउ मुझे पता नहीं, और उस दिन मैंने उसका पराठा खाया था। कितने दिन वो मुझे पूछता रहा सुबह आके, मैं हमेशा नहीं आजा थैंक यू ऐसा करके मैं उसको बोलती थी, लेकिन उस दिन मैंने पराठा खाया था। सो आई एम कम्प्लीटली मिसिंग हिम। उसके बिना हाथी कैरेक्टर वो